हेलो एवरीवन। तो मैंने आज फर्स्ट टाइम पोटैटो रोस्ट बनाया है यूट्यूब से देखकर। पहले शुरू मैंने आलू को छील के पतला पतले स्लाइस में काट के थाली के ऊपर लाइन से रख दे रही हूँ। उसके बाद रोस्ट बनाने के लिए मैं तैयार हूँ। और देखो रोस्ट कैसा मैंने बनाया टूथपिक के ऐसे पूरा रोस्ट को मैंने बनाया है क्योंकि मुझसे हो नहीं रहा था। तो उसको फ्राई करके मैंने टमाटर की चटनी के साथ बाहर बैठ के उसका आनंद लिया। मैंने खाया, बहुत ही टेस्टी है गाइस। दिखने में भले अच्छा ना हो बट टेस्ट वाज ओ माय गॉड बहुत टेस्टी है। आप भी ट्राई करना।